Good morning students, how are you? Fine. Today we will start our exercise 10.1. In this exercise we will discuss the parameter of different shapes. In the first question, find the parameter of the following shape. जो भी shape आपको given है उनकी आपको सारे dimensions given है और आपको उनका parameter find करना है. For the first, यानि first part, A part, here the parameter is equal to sum of all the sides. So first side is 4 cm plus 2 cm plus 1 cm plus 5 cm. इनको सबको add करेंगे, what will we get? 4 plus 2, 6 plus 1, 7 plus 5. 12 cm. So answer is 12 cm. अब इसकी unit क्या होती है parameter की? Parameter just like a distance. जो unit distance की होती है, वही unit parameter की होगी. In the next one, part number B. The sum of all these sides. Again, parameter is equal to 23 plus 35 plus 35 plus 40. इनका सम कीजिए, ऐड कीजिए. What will we get? 40, 35, 35, 70 and 40, 110, 133 plus 23, 133. This will be the parameter. Unit क्या है इनकी? Centimeter. So we have to write here centimeter. आप चाहो तो इन सबके साथ भी सेंटीमीटर लगा सकते हो. नेक्स्ट वन, द पैरामीटर इन द केस ऑफ पार्ट नंबर सी. पैरामीटर इज इक्वल टू 15 cm प्लस 15 cm प्लस 15 cm प्लस 15 cm. 4 × 15 cm टोटल करेंगे कितना आएगा? 60 cm. So this will be the unit. Unit लिखना भी compulsory है. Okay. Now come to the next part. Part number D. D. Part number E. And this part number F. Now, what is the parameter of this shape? So parameter is equal to sum of all sides. And all sides are of 4 cm. 1, 2, 3, 4, 5. 5 times. One, two, three, four, five. So, what will be the sum of these? It will be equal to 20 cm. In the next one, what is the parameter of this shape? पैरामीटर ऑफ दिस शेप इज इक्वल टू, यहां से स्टार्ट करते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम हियर, 4 cm, देन 3 cm, देन 2 cm, देन 3 cm अगेन प्लस वी हैव रीच 3 cm, देन 1 cm, 4 cm प्लस after 4 cm, 3 cm, 2 cm, 3 cm. Clear? 3, 2, 3. 1 cm, 4 cm. Then 3 cm, 2 cm, 3 cm. Then again, after 3 cm, 1, 4 and 3. 1 cm, 4 cm and 3 cm. After 3, 2 cm, 3 cm. And at the last, 1 cm. Now we have to add all these boundaries.
ये सभी बाउंड्रीज हमने नोट कर ली हैं, 4 प्लस 3 7 प्लस 2 9 प्लस 3 12 1 13 4 17 3 20 2 22 3 25 and 1 26 plus 4 30 plus 3 33 plus 2 30 5 plus 3 38 1 39 plus 4 43 plus 3 46 plus 2 48 plus 3 51 plus 1 52. So inka sum kitna ho gaya? 52 centimeter. So inka parameter kitna hoga? 52 centimeter. Now the next part is F. Here the parameter is equal to 1, यहां से स्टार्ट करते हैं, 1 सेंटीमीटर प्लस 4 सेंटीमीटर प्लस 0.5 सेंटीमीटर प्लस 2.5 सेंटीमीटर प्लस अगेन 2.5 सेंटीमीटर प्लस 0.5 सेंटीमीटर प्लस 4 सेंटीमीटर. Now we have to all add all these numbers. 1 plus 4, 5, 5, 2.5 and 0.5, 3, 5 and 3, 5 and 3, 8, and 3 again, 11 plus 4, 15 centimeter. तो इनका इसका parameter कितना होगा? Part number F का 15 centimeter. Next question number 2. The lid of a rectangular box of side 40 centimeter. एक कोई रेक्टेंगुलर बॉक्स है हमारे पास, रेक्टेंगुलर बॉक्स ऑफ साइड 40 सेंटीमीटर बाय 10 सेंटीमीटर, जस्ट अ लिड. लिड है तो जस्ट अ टॉप की बात करेंगे. लिड क्या होती है? जो रेक्टेंगुलर बॉक्स के ऊपर की टॉप होती है, इज सील्ड बाय द टेप. अब इसके ऊपर हमने क्या लगाया? टेप लगाई है. We use here the tape. So how much tape is required to seal this lid? Lid को क्लोज करने के लिए हमें कितनी टेप की रिक्वायरमेंट होगी? So यहां पर हमें बॉक्स नहीं बनाना है. We need only the lid, यानी कि एक रेक्टेंगुलर शेप बनानी है. So how much tape will be required? So what is the dimension? 40 centimeter by 10 centimeter. So required tape, जो tape हमें जो होगी required होगी वो कितनी होगी? Will be equal to parameter of the rectangular lid. So, जो टेप हमें रिक्वायर्ड होगी वो कितनी होगी? जो पैरामीटर है रेक्टेंगुलर लिड की उसके इक्वल होगी. अब वो उसका फॉर्मूला क्या होता है? 2 इंटू एल प्लस बी, 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ. सो 2 इंटू लेंथ कितनी है? 40 सेंटीमीटर एंड ब्रेथ इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर. सो 2 इंटू 50 सेंटीमीटर, तो 2 इंटू 50 इज इक्वल टू 100, ओवरऑल 100 सेंटीमीटर. सो टेप रिक्वायर्ड शुड बी इक्वल टू this one. Okay, now come to question number third. Now question number third, a table top of measure 2.2 meter 25 centimeter and 1 meter 50 centimeter. 2 meter 25 सेंटीमीटर, 1 मीटर 50 सेंटीमीटर. तो एक टेबल है, उसकी डायमेंशन ये गिवन है. व्हाट इज द पैरामीटर ऑफ द टॉप ऑफ द टेबल? सो व्हाट इज द सॉल्यूशन फॉर दिस क्वेश्चन? यहां पर पैरामीटर का फॉर्मूला क्या है? ऑफ रेक्टेंगुलर शेप,
is equal to 2 into L plus B. 2 into length कितनी है? 2 meter 25 centimeter plus 1 meter 50 centimeter. अब इसे add करने के दो method है. पहला method कि या तो इन सभी को meter और centimeter में बदल दीजिए. 2 meter 25 centimeter is equal to 225 centimeter. 1 meter 50 centimeter is equal to 150 centimeter. इसे आप डायरेक्ट लिख सकते हो, यूज कर सकते हो. अब इसे ऐड कर सकते हो 375 सेंटीमीटर, और फिर इसे वापस कन्वर्ट कर सकते हो 3 मीटर 75 सेंटीमीटर. क्लियर? एक मेथड तो ये हो गया ऐड करने के लिए. क्यों? जब इसे ऐड करते हैं तो इसे पहले कन्वर्ट कर लेते हैं हम सेम यूनिट में, या तो मीटर या सेंटीमीटर में, फिर इसे ऐड करके फिर वापस कन्वर्ट कर देंगे मीटर और सेंटीमीटर. दूसरा मेथड क्या होता है, अनदर मेथड, कि आप ऐसे लिख दीजिए जैसे कि मैंने 2 मीटर 25 सेंटीमीटर, 1 मीटर 50 सेंटीमीटर. अब इन दोनों का ऐसे ऐड कीजिए, जहां दोनों की सेम यूनिट है, यहां दोनों की सेम यूनिट है, तो ये दोनों ऐड हो सकते हैं. 25 प्लस 50 75 सेंटीमीटर, 2 प्लस 1 3 मीटर, 2 प्लस 1 कितना हुआ 3 मीटर. सो नाउ द रिजल्ट ऑफ बोथ केस आर सेम, सो देयर सम इज इक्वल टू 2 इनटू 3 मीटर 75 सेंटीमीटर. सो अब 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 2 से, व्हाट विल वी गेट, वी विल गेट 2 5 5 2 10, 5 2 7 14 एंड 1 15, 1 कैरी, 3 2 6 एंड 1 7, 7 मीटर 50 सेंटीमीटर. यहां से अगर डायरेक्ट मल्टीप्लाई करते हैं और इसे मल्टीप्लाई करके फिर कन्वर्ट करते हैं तो ये भी आप कर सकते हैं, बिकॉज यहां से भी अगर हम इसे सिंपली मल्टीप्लाई करते 375 को 2 से तो 750 सेंटीमीटर, इसे कन्वर्ट करते तो 7 मीटर 50 सेंटीमीटर लिख सकते हैं. तो ये जो कैलकुलेशन है ये आपके ऊपर है किस तरह से आपको करनी है, बट ओवरऑल यूनिट जब हम ऐड करेंगे तो सेम यूनिट में ही ऐड होगा. 2 यूनिट्स को ऐड करेंगे तो जैसे यहां मीटर है तो 2 मीटर प्लस 1 मीटर 3 मीटर, 25 सेंटीमीटर प्लस 50 सेंटीमीटर 75 सेंटीमीटर. अगर ये 100 सेंटीमीटर से ऊपर चला जाता है तो कैरी 1 इधर आ जाएगा, जैसे जब हमने इसे मल्टीप्लाई किया 2 से तो 150 होता है, 75 टू 150 1 कैरी गया, तो 3 टू 6 एंड 1 7, इट्स आंसर विल बी 7 मीटर 50 सेंटीमीटर. ओके, सो इफ यू वांट टू राइट इन द कंप्लीट फॉर्म, कैसे लिखेंगे? अब इसे कंप्लीट हो गया तो सेंटीमीटर में बदल दीजिए आप मीटर में, तो मीटर में लिखेंगे तो 7.5 या 7.50 मीटर मीटर, और अगर इसे सेंटीमीटर में लिखेंगे तो 750 सेंटीमीटर. तो जैसा आपको ठीक लगे आप इसे कन्वर्ट कर सकते हो, और आप इसे ऐसे एज इट इज भी लिख सकते हो, 1 2 3 एनी वन ऑफ द फॉर्मेट में आप इस आंसर को लिख सकते हो, बिकॉज क्वेश्चन में भी आपके पास मीटर एंड सेंटीमीटर में यूनिट गिवन है. क्लियर? नाउ कम टू द नेक्स्ट पार्ट, क्वेश्चन नंबर 4. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 4. What is the length of a wooden strip required to frame a photograph of length 32 cm and breadth 21 cm? इस तरह की कोई फ्रेमिंग हमें करनी है. So what is the length, total length of wooden strip required for such a case? So what is the parameter? Parameter of rectangle. ये rectangle shape है, हम लिख सकते हैं parameter of rectangle. Formula क्या है? 2 into L plus B. 2 into में length plus breadth. अब दोनों की unit same है. It is easy to calculate. So 32 length plus breadth हमारे पास कितनी है? 21 centimeter. So 2 into में 53 centimeter. इनको अगर हम add करते हैं, तो 53 सेंटीमीटर आया, मल्टीप्लाई कीजिए 106 सेंटीमीटर,
what we get? 106 centimeter. So length of the wooden strip required is, so required length of wooden strip is 106 centimeter. Okay, now come to the next question. Now question number 5. A rectangular piece of land measure 0.7 kilometer by 0.5 kilometer. What does this mean? It means जो rectangular field है उसमें length कितनी है? 0.7 kilometer और breadth कितनी है? 0.5. We have to find the parameter. Here first of all we have to find the parameter of the field. Parameter of the field is equal to 2 into L plus B, 2 into 0.7 plus 0.5. So it is equal to 2 into 1.2. Isko multiply karenge we get 2.4 kilometer. यूनिट किलोमीटर में है तो हमारी पैरामीटर कितनी होगी? इतनी किलोमीटर. नाउ जो हमारे पास फेंसिंग की गई है इसके लिए जो वायर रिक्वायर्ड होगी वो इतनी होगी. अगर वन टाइम है, फोर टाइम फेंसिंग की गई है तो कितनी वायर रिक्वायर होगी? सो नाउ द वायर रिक्वायर्ड फॉर फेंसिंग, फॉर ऑल फेंसिंग around the field is equal to 4 times the parameter. क्योंकि ये 4 times करी रही है, 4 rows है उसकी, तो कितनी fencing होगी total? इसको 4 से multiply करी. 4 4s are 16, 4 2s are 8 and 1 9, 9.6 kilometer. इतनी लंबी हमें wire required होगी to do the complete fencing. Okay? Now come to question number 6. In this question number 6, find the parameter of each of the following. Part number A, a triangle with a side 3 cm, 4 cm and 5 cm. Now we have to find the parameter. So parameter is equal to sum of all the sides, all the boundaries, 3 cm plus 4 cm plus 5 cm. So it is easily to calculate, very easy to calculate. 3 plus 4, 7 plus 5, 12 cm. So in the part number A, parameter is equal to 12 cm. In the part number B, an equilateral triangle of side 9 cm is given. Equilateral triangle kaisa hota hai jisme all sides kya hoti hain? Equal. And it is given to be 9 cm. Equal to 9 cm. So now what is the parameter of such a shape of equilateral triangle? Triangle is equal to 3 into side. आपको मैंने formula भी लिखवाया था, identity लिखवाई थी. 3 into side. We can directly write into 3 into 9, 27 cm. Or you can also write 9 cm plus 9 cm plus 9 cm. Still it is equal to 27 cm. Now part number C. Parameter of isosceles triangle. Of isosceles triangle. It is equal to triangle कैसा given है? जिसकी दो sides क्या हैं? Equal है. और दोनों side हैं 8 cm.
और जो थर्ड साइड है इट इज इक्वल टू 6 सेंटीमीटर। सो ये आप यहां पर लिख सकते हो 8 सेंटीमीटर प्लस 8 सेंटीमीटर प्लस 6 सेंटीमीटर, देन इट इज इक्वल टू 20 सेंटीमीटर। सो तीनों का आपने एरिया, तीनों का आपने पैरामीटर निकाल लिया है। सो इट इज इजी टू कैलकुलेट, वेरी इजी टू कैलकुलेट। नाउ क्वेश्चन नंबर 7 को, 6 के बाद 7 को आप सेल्फ सॉल्व करेंगे और क्वेश्चन नंबर 1 से 7 तक सारा होमवर्क फेयर नोटबुक में करने के बाद मुझे सेंड करेंगे। ओके, थैंक यू।